गोली चिड़िया हमेशा भोजन की तलाश में जंगल की तरफ से शहर की तरफ जाया करती थी। वो हमेशा दाना चुग के फिर शाम को अपने घर आ जाया करती। शहर में उसकी एक फेवरेट जगह थी जहाँ पे उसके लिए रोज खाना और पानी रखा जाता था। उधर घर पर बंटी और मीनू दोनों गोली चिड़िया का इंतजार कर रहे थे। गोली चिड़िया, अरे मीनू, गोली चिड़िया को देखा तुमने? आज गोली चिड़िया नहीं दिखाई दे रही है। हाँ भैया, मैं भी गोली चिड़िया को देख रही थी। आज वो पता नहीं क्यों नहीं दिखाई दे रही है। आने वाली होगी। बंटी, मीनू, मैं आ गई। मीनू, वो देखो, गोली चिड़िया आ गई। ये आ गई गोली चिड़िया, आ गई गोली चिड़िया, गोली चिड़िया, आ गई गोली चिड़िया। वो देखो, उधर से हमारी गोली चिड़िया आ गई। चलो चलो जल्दी चलो भैया, उसके लिए हम दाना और पानी लेके आते हैं तब तक। अरे बेटा, आ गई क्या तुम्हारी गोली चिड़िया? तुम इतना क्यों चिल्ला रहे हो? खाना दे दो उसको। हाँ दादी, आ गई चिड़िया। उसका खाना कहाँ रखा है? अच्छा तो आ गई तुम्हारी चिड़िया, वहीं पे रखा है, ले जाओ बेटा। वो रहा गोली चिड़िया का खाना। अब जल्दी से उसे खाना दे आते हैं, फिर उसे घर जाने के लिए, नहीं तो देर हो जाएगी। गोली चिड़िया, कहाँ थे तुम? हम तुम्हारा इंतजार कर रहे थे। भैया तुम्हारे लिए दाना लेने आए हैं, बस आते होंगे। गोली चिड़िया, कहाँ थी तुम? बहुत लेट कर दी तुमने आज। लो तुम्हारे लिए बहुत अच्छा खाना, खाओ। थैंक यू बंटी, मीनू, अब मैं चलती हूँ। बाय बाय बंटी, मीनू, मैं कल फिर आऊंगी। थैंक यू, बाय बाय। और बच्चों, इस तरह गोली चिड़िया अपने घर वापस आ गई।